खबर आपको बताएं, देश के 12 राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। गुजरात, महाराष्ट्र में भारी बारिश का अलर्ट है। पहाड़ी राज्यों में बारिश और बर्फबारी भी संभव है। यूपी में भी बारिश के साथ अब ठंडक बढ़ जाएगी। दिल्ली एनसीआर में आंशिक बादल छाए रहेंगे। देश के 12 राज्य जहां पर भीषण बारिश की चेतावनी जारी की गई, जिसमें गुजरात, महाराष्ट्र, पूर्वोत्तर भारत शामिल हैं। दिल्ली एनसीआर में आंशिक बादल छाए रहेंगे और कोहरा बढ़ सकता है। उत्तर प्रदेश में ठंड बढ़ने की उम्मीद है, जबकि उत्तराखंड के पहाड़ी इलाकों में हल्की बारिश और बर्फबारी के साथ शीतलहर चलने की संभावना। तो इस बार हमने देखा किस तरीके से अक्टूबर के महीने तक बारिश देखने को मिली थी और बे ऑफ बंगाल में जिस तरीके से साइक्लोन भी आया था, उसकी वजह से मौसम में लगातार बदलाव देखा जा रहा है और एक बार फिर से बारिश की संभावना जताई जा रही है, जिसके चलते शीतलहर बढ़ती हुई अब नजर आएगी और इसी बीच ठंडक बढ़ती हुई भी नजर आएगी। दिल्ली एनसीआर में भी आंशिक बादल छाए रहेंगे। ये चेतावनी मौसम विभाग ने जारी की है। कई इलाके ऐसे जहां पर तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। बारिश की चेतावनी, अब ठंडक बढ़ती हुई नजर आएगी। यूपी में भी बारिश के साथ अब ठंडक बढ़ जाएगी। दिल्ली एनसीआर में भी आंशिक बादल छाए रहेंगे। अब देखने वाली बात कि क्या दिल्ली एनसीआर में बारिश आती है। 12 राज्य जहां पर भारी बारिश की चेतावनी है। गुजरात, महाराष्ट्र में भारी बारिश का अलर्ट है। पहाड़ी राज्यों में भी बारिश और बर्फबारी की संभावना है। यूपी में बारिश के साथ बढ़ जाएगी ठंडक। आइए मुंबई के मौसम को लेकर और जानकारी लें। हमारे साथ शाहिद अंसारी, हमारे सहयोगी, जुड़ चले हैं। शाहिद, फिलहाल क्या मौसम है, क्या चेतावनी जारी की गई है मौसम विभाग द्वारा और इस मौसम के बदलाव का कारण क्या बताया जा रहा है? खासकर मुंबई की पहले हम बात कर लेते हैं, फिर पूरे महाराष्ट्र की बात करेंगे। मुंबई में भी देखिए कल से जो है कहीं धूप और कहीं छांव वाला हिसाब किताब है, यानी कि बारिश भी हो रही है, फिर उसके बाद मौसम नॉर्मल हो जा रहा है। लेकिन मौसम की बात करें तो मौसम अगर पिछले 4 दिन पहले की बात करें तो 4 दिन पहले जितनी गर्मी थी अब जो है वैसी नहीं है, क्योंकि अब ठंडी भी है और बीच बीच में बारिश भी हो रही है और तेज बारिश हो रही है। अब आते हैं मुंबई के अलावा महाराष्ट्र के अलग इलाकों के मौसम विभाग ने आने वाले 3 दिनों के, अगर कल से हम जोड़े हैं तो ये 4 दिन होगा, आज से जोड़ेंगे तो ये 3 दिन होगा। मौसम विभाग ने जो है आने वाले 3 दिनों के लिए महाराष्ट्र के अलग अलग हिस्सों में तेज बारिश के आसार जताए हैं। खासकर मुंबई, ठाणे, रायगढ़, इन सारे इलाकों समेत सबसे ज्यादा जो इफेक्टेड एरिया बताया गया है वो कोकन बेल्ट है। कोकन बेल्ट की बात करें हर्षा, तो कोकन में जो है सिंधुदुर्ग और दूसरे इलाके जो है खासकर तटवर्ती इलाके हैं और इसके साथ साथ जो है ग्रामीण इलाके जो भी है कोकन के, उन सारे इलाकों में तेज बारिश कल हुई भी है। और इसकी वजह से आपको मैं बता दूं कि हर्षा अभी भी आने वाले 3 दिनों के लिए अलर्ट जारी किया गया है और इसके साथ साथ इन इलाकों में भारी बारिश की वजह से भारी तबाही भी देखने को मिली है। कोकन इलाके में अगर हम बात करें, कोकन इलाके में बारिश की वजह से जो है फसलें बड़े पैमाने पर नुकसान हुई है। किसानों को जो है इस जितनी आने वाले जो रूटीन बारिश में जो है बारिश के मौसमी बारिश में जितना नुकसान नहीं हुआ, उससे ज्यादा ये इन 2 से 3 दिनों में हो गया, जिसको लेकर सरकार ने भी ये कहा है कि उन किसानों को जो है इसके बदले में जो है मुआवजा दिया जाएगा और जो ज्यादा से ज्यादा हो सकेगा वो किया जाएगा। अब अगर हम बात करें हर्षा, पूरे मतलब मुंबई और ठाणे और नवी मुंबई या ये सारे इलाके जो खासकर तटवर्ती इलाके, इन इलाकों में बारिश का अलर्ट के साथ साथ बारिश देखी भी गई है और ये ऐसा भी नहीं है कि हल्की बूंदाबांदी रही है, तेज बारिश रही है, क्योंकि ये सब तटवर्ती क्षेत्र है। मुंबई भी जो है देखिए समुद्र तट पर बसा हुआ है, रायगढ़, अलीबाग, ये सारे इलाके जो है समुद्र तट पर बसे हुए हैं और खासकर अगर कोकन बेल्ट की बात करें, रत्नागिरी जिले की बात करें, ये सारे इलाके जो है तटवर्ती क्षेत्र में है और यहाँ पे जो है हमेशा से जब भी कुछ इस तरह से होता है, मौसम का ऊपर नीचे कुछ होता है, तो ये इलाके सबसे पहले जो है इफेक्टेड होते हैं, प्रभावित होते हैं। और इस बार तो ऐसा हो गया है कि इन इलाकों में तेज बारिश के चलते जो है इन इलाकों में जो है फसलों को जो है बहुत ज्यादा हर्षा नुकसान भी हुआ है। राज्य सरकार ने नुकसान को देखते हुए जो है बिना कुछ कहे ये खुद ही से ये ऐलान किया है कि जिन इलाकों में भारी तबाही हुई है, खासकर किसानों के जो है फसलें जो है पूरी की पूरी जो है तबाह हो चुकी हैं, तो इन इलाकों में जो है इस तबाही को देखते हुए कल इस बार हमने खासा नुकसान भी देखा, प्रशासन की ओर से खासा मुस्तैदी भी देखी। अब देखना होगा ये जो 3 दिन की बारिश आने वाली है ये क्या कुछ अपने साथ लाती है। आपके पास मैं वापस लौटूंगी शाहिद। शुभम कोटनाला हमारे सहयोगी देहरादून से हमारे साथ जुड़ गए हैं। शुभम, अब पहाड़ों में भी बारिश देखने को मिलेगी, शीतलहर ऑलरेडी पहाड़ों में अब चलना शुरू हो चली है, ऐसे में मौसम में और खासा गिरावट। जी बिल्कुल, बात करें तो मौसम में अब जो है बदलाव देखा जा रहा है। बीते कुछ दिनों से जो है मौसम में जो है इस तरह की जो है सूचना लगातार आ रही है कि अब पर्वतीय क्षेत्रों में खासकर की जो है मौसम बदलने वाला है। और आज की अगर मैं अपडेट की बात करूं, यानी कि 5 नवंबर की, तो आज जो है पर्वतीय क्षेत्रों के लिए करीब 5 जिले हैं, जिसमें मैं आपको बताऊं चमोली, रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी,
बागेश्वर, अल्मोड़ा, ये ऐसे जिले हैं जहां पर जो है पर्वतीय क्षेत्रों में यहाँ पर हल्की से हल्की बारिश होने की संभावना है। और 4000 मीटर या 4000 मीटर से अधिक ऊंचाई वाली जगहों पर हिमपात यानी कि बर्फबारी भी देखने को मिलेगी। और इसके साथ जो है ठंडी हवा यानी कि शीतलहर भी देखने को मिल सकती है। इस तरह की संभावना जो है मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। तो हम कह सकते हैं कि जिस तरह से सर्दी की शुरुआत होने वाली है, सर्द हवाएं चलने वाली हैं, तो इस तरह से जो है मौसम में थोड़ा बदलाव देखने को जरूर मिलेगा। हालांकि इसके अलावा जो अन्य मैदानी जिले हैं या फिर अन्य जो जिले हैं, वहां पर पूरी तरह से मौसम शुष्क बताया गया है। और अगर मैं आने वाले समय की भी बात करूं, यानी कि 6 नवंबर या 6 नवंबर के बाद से, तो 6 नवंबर के बाद से प्रदेश भर में जो है जो मौसम के पूर्वानुमान जारी हुआ है वो पूरी तरह से शुष्क रहने वाला है। लेकिन आज का जो मौसम है इन 5 जिलों के लिए जो है हल्की से हल्की बारिश का रहने वाला है। और जो है कुछ हिमपात भी जो है अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में देखा जा सकता है, जिससे कि यहाँ पर जो है ठंड, थोड़ा तापमान में गिरावट हो सकती है। और जो है ठंड की दस्तक हम कह सकते हैं कि अभी जो है शुरू होने वाली है। हालांकि अगर हम बात करें उत्तराखंड में और खासकर के मैदानी क्षेत्रों का, तो जो है दिन के समय जो है पारा ठीक ठाक चढ़ा हुआ है। ऐसे में जो है दिन के समय गर्म है, लेकिन रात को सुबह शाम जो है ठंडक जो है मौसम में बढ़ी हुई है। अभी पूरी तरह से जो है ठंडक प्रदेश में नहीं आई है, लेकिन जिस तरह से मौसम बताया गया है और अगर आगे भी इस तरह से मौसम रहेगा तो कहीं ना कहीं जो है शीतलहर और ठंड की शुरुआत हम कह सकते हैं प्रदेश में हो सकती है। बिल्कुल, आपके पास मैं वापस लौटूंगी। हमारे साथ भावना हमारी सहयोगी दिल्ली से और जतिन रावल गुजरात से जुड़ चले हैं। जतिन, आपके पास मैं आऊंगी। गुजरात में फिलहाल कैसा मौसम है, क्या चेतावनी मौसम विभाग के द्वारा और क्या वजह बताई जा रही है अचानक से इस मौसम में बदलाव को लेकर? जी देखिए, बिल्कुल आपको बता दूं कि पिछले तकरीबन 5 या 6 दिनों से लगातार गुजरात में जो है हल्की से भारी बारिश अलग अलग इलाकों में जो है वो हो रही थी। कल तक की अगर बात करें, आज वैसे तो आज तो सिर्फ 2 जिलों में जो है वो येलो अलर्ट जो है वो दिया गया है, भावनगर और जो द्वारका है, जो जामनगर है वहां पर। लेकिन अगर बात करें पिछले 5-6 दिनों से लगातार जो है वो अलग अलग जिलों में हल्की से भारी बारिश जो हो रही थी, उसकी वजह से बहुत सारी जो बागायती जो पाक है उसको बहुत सारा नुकसान जो है वो हुआ है। किसानों को बहुत सारा इसमें इस बारिश की वजह से बेमौसम जो बारिश गिर रही थी उसकी वजह से नुकसान हुआ है। और आगे भी आज भी 2 जगह पर येलो अलर्ट दिया गया है। हालांकि अब आगे से वातावरण जो है अब शुष्क रहने वाला है, लेकिन ये अभी जो बारिश का जो मौसम जो बना हुआ है वो अरबी समुद्र में जिस तरह से जो डिप्रेशन बना हुआ है उसकी वजह से ये बारिश जो है वो अलग अलग जगहों पर जो है वो होती दिखाई दे रही है। अभी भी सिस्टम जो है वो सक्रिय है, उसकी वजह से अभी भी सिर्फ 2 जिलों में अलर्ट दिया गया है, लेकिन फिर भी बहुत सारे इलाकों में बारिश होने की गुंजाइश है। अभी अगर बात करें अहमदाबाद और गांधीनगर की, तो यहाँ पर भी बादल, कहीं बादल है तो कहीं धूप है। तो यहाँ पर भी बादल अभी भी छाए हुए हैं बहुत सारी जगह पर। कहीं भी किसी भी वक्त जो है बारिश यहाँ पर जो है वो हो सकती है। समुद्र के आसपास के जो भी इलाके हैं वहां पर जो मछुआरे हैं उनको समुद्र में जाने के लिए पूरी तरह से मना जो है किया गया है, क्योंकि अभी भी समुद्र में करंट जो है वो देखा जा रहा है। उसकी वजह से सभी समुद्री इलाकों में जो है वो, चाहे भावनगर हो, चाहे कच्छ हो, चाहे सूरत हो, चाहे भरूच हो, सभी जगह पर मछुआरों को अलर्ट जो है वो जिला कलेक्टर के द्वारा जो है दिया गया है कि किसी भी अभी भी मौसम जो है वो खराब है और उसी की वजह से अभी अगले 5 या 6 दिनों तक समुद्र में न जाने के लिए उनको अलर्ट जो है वो दिया गया है। जी बिल्कुल, लगातार ये अलर्ट यहाँ पर दिया जा रहा है, लोगों से खास तरह की अपील भी की जा रही है। ये दिल्ली का भी हाल जान लें। भावना, आपके पास में आऊंगी। हालांकि दिल्ली में फिलहाल कहा गया है कि बारिश की संभावना नहीं है, लेकिन बादल छाए रहेंगे। अगर दिल्ली में बारिश आती है तो ये दिल्ली के लिए लाभदायक भी साबित हो सकता है, क्योंकि अभी कृत्रिम बारिश की जो कोशिश की गई थी, हालांकि वो अनसक्सेसफुल रही, लेकिन अगर बारिश वाकई होती है तो पोल्यूशन अपने आप ही सेटल डाउन हो जाएगा। जी ज़रूर हर्षा, अगर दिल्ली की बात की जाए तो जहां दिल्ली की आबो हवा इस समय जहरीली हुई है, वहीं दिल्लियों में भी सर्दियों की दस्तक हो चुकी है। अगर सुबह के मौसम की बात की जाए तो सुबह के समय कहा जा सकता है कि ठिठुरन जो है लोगों को महसूस होने लगी है और उस ठंड के कारण लोगों के गर्म कपड़े भी निकलने शुरू हो गए हैं। चूँकि दिल्ली में फिलहाल प्रदूषण भी बरकरार है तो इसको लेकर भी लोग परेशान होते नजर आ रहे हैं। और वहीं जिस तरीके से पश्चिमी विक्षोभ में बदलाव देखने को मिल रहे हैं तो उसको लेकर मौसम विभाग का साफ तौर पर कहना है कि दिल्ली में
10 से 15 प्रति घंटे की रफ्तार से जो है हवा चलने वाली है, जिस वजह से ये कहा जा सकता है कि जो हवा पूरी तरीके से दिल्ली में रुक गई थी और जिसकी वजह से दिल्ली की आबो हवा पूरी तरीके से जहरीली हो रही थी, तो कहीं ना कहीं इन हवाओं की गति के बढ़ने की वजह से दिल्ली में थोड़े बहुत पॉल्यूशन से राहत हो सकती है। लेकिन एक्सपर्ट्स का ये साफ तौर पे कहना है कि फिलहाल बारिश को लेकर किसी भी तरीके की कोई भी संभावना नहीं है कि दिल्ली में बारिश हो, चूँकि बारिश को लेकर लगातार जो है लोग उम्मीद लगाए बैठे हैं कि अगर दिल्ली में बारिश होती है तो कहीं ना कहीं तापमान की गिरावट के साथ साथ ये बढ़ते AQI लेवल में भी गिरावट दर्ज होगी और लोगों को कहीं ना कहीं राहत मिलेगी। लेकिन फिलहाल बारिश को लेकर IMD जो है पूरी तरीके से इनकार कर चुका है। लेकिन ये कहा जा सकता है कि तेज हवाओं के कारण शायद दिल्ली के पॉल्यूशन का जो स्तर है उसमें गिरावट महसूस हो चुके, और ये कहा आगे ये भी अनुमान लगाया जा रहा है कि जिस तरीके से पश्चिमी विभोग में बदलाव होते नजर आ रहे हैं उसकी वजह से अब कड़ाके की ठंड भी दिल्ली में पड़ने वाली है। सुबह और शाम लोग ठंड को महसूस जरूर करने लगे, लेकिन अगर दिन के समय की बात की जाए तो दिन के समय में फिलहाल मौसम इतना ठंडा होता नजर नहीं आ रहा है। सामान्य रूप से जो है लोग टेम्परेचर जो है वो सामान्य महसूस कर रहे हैं, लेकिन सुबह और शाम की ठुठुरन की वजह से, जो ठंडी हवाओं की वजह से लोगों के गर्म कपड़े जो हैं दिल्ली में निकलने शुरू हो गए हैं। अगर अधिकतम और न्यूनतम तापमान की बात की जाए तो अधिकतम तापमान जहां दिल्ली में 27 से 28 बना हुआ है, वहीं न्यूनतम तापमान में 2 से 3 डिग्री की जो है गिरावट दर्ज की गई है। यानी कि ये कहा जा सकता है जो सर्दियां अक्टूबर में अमूमन दिल्ली में दस्तक दे देती थी, कहीं ना कहीं जहां प्रदूषण की वजह से दिल्ली वाले परेशान हो रहे हैं, वहीं अब दिल्ली में सर्दियां भी दस्तक देने वाली हैं। और आगे आने वाले समय में जहां अभी लोग सुबह और शाम की ठंड को महसूस कर रहे हैं, आगे आने वाले समय में लोगों को कड़ाके की ठंड का सामना करना पड़ेगा, जिस तरीके से पश्चिमी विभोग में बदलाव होते नजर आ रहे हैं। बिल्कुल, वाकई ये तमाम बदलाव अब देखने को मिल रहे हैं, जिसके चलते शीत लहर भी चलने लगी है। और इसी बीच शुभम मैं आपके पास आऊँगी। अब जिस तरीके से पहाड़ों में हमने देखा कि इस बार बारिश खासा दर्ज की गई थी, खासा आपत्तियाँ भी वो अपने साथ लेकर आई थी, जिस तरीके से बादल फटने की तमाम घटनाएं, जगह जगह जलभराव देखा गया था। अब जो आने वाली बारिश है उसको लेकर क्या प्रिपरेशन पहले से की जा रही है? जी बिल्कुल, बात करें बारिश की तो हालांकि मानसून के समय में बारिश काफी ज्यादा नुकसान जो है उत्तराखंड को हुआ, खासकर की पर्वतीय क्षेत्रों को। लेकिन हम बात करें तो मानसून का क्योंकि मौसम अभी बीत चुका है और अब जो है सर्द हवाओं के लिए अब बारिश है सर्दियों की शुरुआत के समय में होती है, वो कहीं ना कहीं अब उसकी तैयारी है। लेकिन इसमें जो है हम कह सकते हैं कि बड़ा इसमें नुकसान देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें जो है ये जो बारिश है वो कहीं ना कहीं जो है सर्दियों को बढ़ाने के लिए आती है, लेकिन इसमें काफी ज्यादा नुकसान होने की संभावना नहीं है, क्योंकि फिलहाल अभी इसमें कुछ दिनों पहले भी जिस तरह से बारिश की संभावना जताई गई थी, हालांकि आंशिक बादल जरूर छाए गए, लेकिन उस तरह की जो है उस तरह की बारिश उत्तराखंड में नहीं देखी गई। और निश्चित तौर पर हम मान सकते हैं कि इसमें नुकसान तो नहीं होगा, लेकिन जिस तरह से इसमें ठंड बढ़ने वाली है तो इसमें लोगों को इसमें कुछ सतर्क रहने की जरूरत है। और इसके साथ ही जो है कुछ जो अपनी सर्दियों की तैयारियां हैं, यानी कि कुछ जो गर्म कपड़े लेने हैं या फिर खुले खासकर की मैदानी जिलों की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जो है जो रैन बसेरे हैं या फिर अन्य जो व्यवस्थाएं, उनको जरूर जो है नगर निगम, नगर पालिका या नगर पंचायत जो भी हैं उनको दुरुस्त करने की जरूरत है। तो हालांकि अभी जो है इस तरह की जो है तापमान में इस तरह की बदलाव खास तौर पर नहीं देखा गया है, लेकिन जिस तरह से अब संकेत मिल रहे हैं कि बारिश की अब शुरुआत होने वाली है और आज भी जिस तरह से जो है संभावना जताई गई है पर्वतीय क्षेत्रों के लिए, आगे भी जो है लगातार इस तरह की संभावना रह सकती है। हालांकि कल से जो है मौसम पूरे प्रदेश में शुष्क है, तो कहीं ना कहीं अब सर्दी की शुरुआत होने वाली है, नवंबर का महीना है। ऐसे में जो है खासकर की मैदानी जिलों में तैयारी को दुरुस्त करना और प्रशासन को या फिर नगर निगम, नगर पालिका को जो है करने की जरूरत है। नुकसान की बात करें तो नुकसान फिलहाल इसमें बहुत ज्यादा इसमें देखने को नहीं मिलता, लेकिन फिर भी जो है कुछ एहतियात बरतने की जरूरत है, क्योंकि ऐसे में अगर आने वाले समय में लगातार बारिश बिल्कुल शुभम, वाकई अब जो बारिश आने वाली है उसकी वजह से मौसम में खासा बदलाव देखने को मिलेगा। आप सभी नजर बनाए रखिएगा। फिलहाल बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ ये तमाम जानकारियां साझा करने के लिए।